कल मेरे किचन में हो गई तगड़ी लड़ाई। एक तरफ था फ्राई पैन, दूसरी तरफ कढ़ाई। मिक्सर ने कहा एयर फ्रायर से तू बड़ी हवा खाता है। उधर जूसर ने रोते हुए कहा ये कुकर रोज मुझे देखकर सीटी बजाता है। तवा हुआ गरम, फ्लास्क को आई शर्म। डिनर सेट ने कहा मैं निभाऊंगा अपना धर्म कि कुकिंग और सर्विंग करना चाहिए अपने मन से, इसलिए ये सारे सामान लीजिए गिरधर दास एंड सन्स से।